সম্প্রতি ভারতে ঢুকে ভারতীয়দের অনুষ্ঠানে বাধা দেয়া এবার বাংলাদেশের দিনাজপুরে ভারতীয় বিএসএফ এর গুন্ডামির অবসান ঘটিয়ে পুনরায় সীমান্ত সড়ক তৈরির কাজ শুরু করার মধ্য দিয়ে অন্য এক বিজিবিকে দেখছে বাংলাদেশ ভারতীয় সীমান্তরক্ষী বাহিনী বিএসএফ এর আপত্তি এবং বাধার মুখে বন্ধ থাকার পর দিনাজপুরের বিরল সীমান্ত সংলগ্ন রাস্তার নির্মাণ কাজ एहसान खान और आप देख रहे हैं यूट्यूब चैनल एहसान एहसान विद मैं उम्मीद करता हूँ आप जहाँ भी होंगे इंजॉय करते होंगे मजे में होंगे और फिट फाट होंगे व्यूवर्स आपको बताएं कि बांग्लादेश बॉर्डर गार्ड फोर्स है बीजेपी और इंडियन जो बॉर्डर गार्ड फोर्स है जिसको बी कहते हैं उनके दरमियान एक और बड़ी डेवलपमेंट हुई है जी हाँ कुछ दिन पहले की बात है कि जब बांग्लादेश बॉर्डर गार्ड फोर्स ने ज़ीरो पॉइंट के ऊपर नॉर्मस लाइन वो होती है ज़ीरो पॉइंट वो होता है जो न्यूट्रल जगह होती है ना वो बांग्लादेश के पास है बॉर्डर वाली वो जगह और ना ही वो भारत के पास होती है उसको ज़ीरो पॉइंट कहते हैं ऐसी बहुत सी बॉर्डर के साथ साथ इंडिया और बांग्लादेश के जगह काफ़ी पड़ी हुई है जिसका कोई वाली वारस नहीं है अब वो जो जगह है उसके ऊपर तकरीबन एक महीना हो गया है कि जो इंडियन बॉर्डर गार्ड फोर्स है और फिर जो बांग्लादेशी बीजीबी है बॉर्डर गार्ड फोर्स है उसने क्या किया उस नॉर्मस लैंड में जो ज़ीरो पॉइंट है जो जगह बॉर्डर के बिल्कुल करीब है ना वो इंडिया की है ना वो बांग्लादेश की है वहाँ पर इंडिया वाली साइड पे यानी वेस्ट बंगाल वाली साइड पे एक जो हिंदुओं का एक रिलीजन होता है और एक फेस्टिवल होता है रिलीजन फेस्टिवल होता है हिंदुओं का वो वहाँ पर मना रहे थे तो वहाँ पर जाकर बांग्लादेश जो बॉर्डर गार्ड फोर्स है पीजीबी उन्होंने उनको रोका कि आपने अब ये नहीं करना क्योंकि ये जगह ना भारत की है ना बांग्लादेश की है तो आप वहाँ पर करें जो जगह भारत की है तो उसके बाद फिर काफ़ी गुस्सा मनाया गया भारत की तरफ से इंडियन की तरफ से वेस्ट बंगाल मीडिया इसके ऊपर काफ़ी चीख़े मारता रहा आग बगोला हुआ कि इनकी कैसे ज़रूरत हुई यानी बांग्लादेश फोर्स की कि वो आकर हमें रोकें यानी हमारा हिंदुओं का जो फेस्टिवल था उनको सेलिब्रेट नहीं करने दिया ठीक से और इनकी ऐसी की तैसी क्योंकि बांग्लादेश आपको याद होगा जो इनकी बॉर्डर गार्ड फोर्स है वो काफ़ी अब अग्रेशन में आ चुकी है जब से इनके जवान को शहीद किया रईसुद्दीन को आपको याद होगा तीन चार महीने पहले की बात है रईसुद्दीन को बीएसएफ ने इल्ज़ाम लगाकर रईसुद्दीन के ऊपर कि ये स्मगलर है जान बूझ कर उसको शहीद कर दिया था उसके बाद फिर इनके अंदर भी गुस्सा था तो इन्होंने खैर फिर इस तरह से किया तो अब जनाब उसका जो जवाब है वो दिनाजपुर डिस्ट्रिक्ट के अंदर बीएसएफ की तरफ से दिया गया है और बहुत ही इंटरेस्टिंग है आप ज़रा गौर से सुनिएगा फिर एक वीडियो क्लिप भी है बी ट्यूब का वो भी हम देखेंगे अब देखें बांग्लादेश जो कर रहा है वो रोड बना रहा है बॉर्डर रोड बना रहा है क्योंकि जो बॉर्डर रोड बनाने का ये फ़ायदा होता है कि उससे आप जो अपनी सिक्योरिटी है वो क्लियर कर सकते हैं आपको कोई टेंशन नहीं होती आपके जो बॉर्डर गार्ड फोर्स होती है यानी बांग्लादेश को तो उन्होंने म्यांमार वाली साइड पर भी बनाया अब इंडिया वाली साइड पर भी वो बना रहे हैं क्योंकि दिनाजपुर जो डिस्ट्रिक्ट है वहाँ जहाँ बना रहे थे वहाँ पर नदियाँ जंगल पहाड़ियाँ इस तरह का आता है एरिया अब जो दिनाजपुर डिस्ट्रिक्ट के एक जगह के ऊपर जहाँ पर ये बॉर्डर रोड बांग्लादेश का बन रहा था बांग्लादेश वाली साइड पे ही तो वहाँ पर बीएसएफ इंडियन जो बॉर्डर गार्ड फोर्स है उन्होंने रोक दिया कि हम नहीं बनने देंगे ये बॉर्डर रोड क्योंकि ये जगह हमारी है झूठ बोल दिया एहमी तंग करने की कोशिश उस उस इंसिडेंट का बदला लेने की जो बांग्लादेश बॉर्डर गार्ड फोर्स ने लिया था यानी वो हिंदुओं का जो एक रिलीजन फेस्टिवल था आ, वो नहीं मनाने दिया था तो वो रोड नहीं बनाने दे रहे थे फिर फौरी तौर पर बीएसएफ के जवान आए उन्होंने आके उनको उन्हों थक्कम पेल किया काफ़ी क्लैश हुई उसमें तो फिर बातचीत के जरिए इस मसले का हल निकाल लिया गया ऑफिशियली बांग्लादेश के पास मैप था उन्होंने दिखाया ये देखें भाई ये तो हमारा हक हाँ है हम तो बनाएंगे हमें कोई नहीं रोक सकता तो फिर खैर वो जो दिनाजपुर डिस्ट्रिक्ट में जो बांग्लादेश बॉर्डर रोड बना रहा है वो बनाने दिया बी की तरफ से और वो दुम दबा चले गए आइए वीडियो देखते हैं फिर इसके ऊपर हम बात करेंगे वीडियो देखने से पहले चैनल को सब्सक्राइब कर लें और बेल आइकन भी प्रेस कर दें वीडियो को लाइक भी किया करें कमेंट सेक्शन में आप अपनी फीडबैक से हमें ज़रूर आगा भी किया करें ले जी वीडियो देखिएगा थ्री टू वन एंड क्यू বাংলাদেশের সাথে ভারতীয় বিএসএফ এর আচরণ বহুদিন ধরেই সমালোচিত হয়ে আসছে বাংলাদেশে গরু পাচার করা সীমান্তে বাংলাদেশের রাখাল কিংবা কৃষককে মেরে লাশকে কাটাতারে ঝুলিয়ে রাখার মতো ঘৃণ কাজ করেছে ভারতীয় বর্ডার গার্ড বিএসএফ অন্যদিকে বর্ডার গার্ড বাংলাদেশ বিজিবি সবসময়ই ভারতীয় বিএসএফ এবং ভারতীয় নাগরিকদের সাথে ভালো আচরণ করে গিয়েছে তবে ভারতীয় বিএসএফ এর জোয়ানরা বাংলাদেশের বিজিবির ভদ্র এবং সভ্য আচরণকে হয়তো দুর্বলতা ভেবে এসেছে আর তাই ভারতীয় বিএসএফকে প্রতিনিয়ত দেখা গিয়েছে বাংলাদেশ সীমান্ত অতিক্রম করে বাংলাদেশের গ্রামবাসীদের সাথে গুন্ডামি করতে ভারতীয় বিএসএফ মতো গ্রাম থেকে তুলে নিয়ে বাংলাদেশি কৃষকদের নির্যাতন করে যাচ্ছিল তবে একটি ঘটনা যেন বাংলাদেশের বিজিবিকে পরিবর্তন করে দিয়েছে বিজিবি সদস্য রইসুদ্দিন হত্যার ঘটনাকে নিশ্চয়ই ভুলে যাননি এরপর থেকেই বর্ডারগার্ড বাংলাদেশ ভারত এবং বাংলাদেশের বিভিন্ন সীমান্তে ভারতীয় বিএসএফের গুন্ডামির বিরুদ্ধে গর্জে উঠেছে সম্প্রতি ভারতে ঢুকে ভারতীয়দের অনুষ্ঠানে বাধা দেয়া এবার বাংলাদেশের দিনাজপুরে ভারতীয় বিএসএফের গুন্ডামির অবসান ঘটিয়ে পুনরায় সীমান্ত সড়ক তৈরির কাজ শুরু করার মধ্য দিয়ে অন্য এক বিজিবিকে দেখছে বাংলাদেশ ভারতীয় সীমান্তরক্ষী বাহিনী বিএসএফের আপত্তি এবং বাধার মুখে বন্ধ থাকার পর দিনাজপুরের বিরল সীমান্ত সংলগ্ন রাস্তার নির্মাণ কাজ আবারও শুরু হয়েছে রিজিয়ন কমান্ডার ব্রিগেডিয়ার জেনারেল খন্দকার শফিকুজ্জামান কাজের উদ্বোধন করেন বিরল উপজেলা ধর্মপুর ইউনিয়নের ধর্ম জৈনই সীমান্তে রাস্তাটির নির্মাণ কাজ শুরু করা হয় কিন্তু আন্তর্জাতিক সীমারেখার একশো পঞ্চাশ গজের মধ্যে হওয়ায় ভারতীয় বিএসএফের বাধার কারণে কাজ বন্ধ থাকে তবে বিজিবির সহায়তায় আবারও শুরু হয় সীমান্ত সড়ক নির্মাণের কাজ বর্ডার গার্ড বাংলাদেশ আশা করছে আগামী এক মাসের মাঝে এই সীমান্ত সড়ক নির্মাণ কাজ শেষ হবে হয়তো এই ঘটনাটি শুনে অনেকেই বলবেন এ আর এমন কি তবে আপনাদের জানিয়ে রাখি ভারত शीमांत तो शून्य रेखा मेने किंग ना मैंने तो व्यूअर्स आपने ये वीडियो देखी है और बांग्लादेश अपना जो बॉर्डर रोड बना रहा है उसमें रखना डालने की कोशिश की उसको रोकने की कोशिश की गई भारतीयों की तरफ से बीएसएफ की तरफ से लेकिन बांग्लादेश ने वहां पर सख्त अमल दिया क्योंकि जो भारतीय हैं बीएसएफ के जवान हैं या इंडियन हैं वो नहीं चाहते कि देखें इनका इधर रोड बने फिर ये हमें रोक सके स्मगलर को रोक सके क्योंकि बीएसएफ एस ख़ुद बहुत बड़ी स्मगलिंग करती है और वो काउज वहाँ से आती हैं बांग्लादेश में उसमें मुलव है ये जो बीएसएफ के जवान हैं ये ख़ुद मुलवस हैं अगर ये यहाँ पर फेंसिंग अच्छी हो जाती है बॉर्डर की तो फिर वहाँ से जो सामान आता है स्मगल होकर तो फिर तो रोज़ी रोटी बंद हो जाएगी इनकी बी के जवानों की इसलिए इनको अंदर से कुछ ना कुछ तंग कर रही है कोई ना कोई चीज़ के हम ये काम ना होने दें हम ये रास्ता ना बनने दें हम ये रोड को रोकें तो खैर वो फिर बांग्लादेश ने बड़े अच्छे अंदाज से उसको टैकल किया बताया कि ये हमारे पास मैप भी है ऑफिशियली हमारी जगह है आप हमें यहाँ से नहीं रोक सकते व्यवर आप भी, भी बताइएगा इसके बारे में मिलेंगे नेक्स्ट वीडियो में तब तक के लिए अपना बहुत ज़्यादा ख्याल रखिएगा अपने इस चैनल का भी अल्लाह हाफिज़